देखो, कायदे से असली मजबूत तो भारत के लोग हैं। मतलब ये जो डव साबुन होता है, सोचो नाइजीरिया और कुछ देशों में बैन है, लेकिन हम भारतीय लोग नहीं डरते, प्रॉपर यूज़ करते। हमारे सिरप में एथिलीन ग्लाइकोल जाता था, अरे वो छोड़ो, भारत में 65 से ज़्यादा पेस्टिसाइड्स यूज़ किए जाते हैं जो दूसरे देशों में बैन है। हमें फ़र्क नहीं पड़ता, हम अपनी फसलों में प्रॉपर डाल रहे हैं। डीकॉल, टोटल, डिस्प्रिन, न जाने कितनी दवाइयाँ दूसरे देशों में बैन है, हम भारतीय प्रॉपर खा रहे हैं। यहाँ तक कि अल्टो 800 सेफ्टी के मामले में दूसरे देशों में बैन है, पर हमारे यहाँ तो खिलाड़ी है। तो टैक्स भरो, बाकी वीडियो किसी खिलाड़ी को बेच दो।